नमस्कार, योगा से होगा में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गौरव कुमार पांडे। आज जो विषय हम लेकर आए हैं वो आपके स्लीपिंग पार्टनर यानी कि बेड पर आपके साथ जो भी सोता है, अगर आपके साथ आप मम्मी पापा के साथ कोई सोता है, बच्चा कोई दादा दादी के साथ सोता है या कोई हस्बैंड वाइफ साथ में सो रहा है, तो स्लीपिंग पार्टनर आपके साथ जो पार्टनर सो रहा है उसको बहुत अच्छा लगेगा अगर आप खर्राटे लेते हैं तो। क्योंकि आज के इस एपिसोड में हम बताएंगे कि खर्राटे लेने यानी कि स्नोरिंग उसको अच्छा लगेगा। उसको अच्छा इसलिए लगेगा क्योंकि ठीक हो जाएगा ये, तो उसको अच्छा लगेगा ना। अच्छा। तो मोहन जी हमारे साथ हैं। मोहन जी स्वागत है आपका। नमस्कार गौरव जी, थैंक मोहन जी, यू। ऐसे लोगों को जो कष्ट में हैं कि उनका पार्टनर जो है साथ में सोने वाला वो खर्राटे ले रहा है, तो उनको बताइए इस वीडियो में कि कैसे क्या सजेस्ट करें वो खर्राटे लेने वाले इंसान को जो स्नोर करते हैं। हालांकि एक सीरियस प्रॉब्लम हो सकता है ये, क्योंकि इसके रीजंस जो हैं वो बहुत मुश्किल में डाल सकते हैं इंसान को। तो स्नोरिंग कैसे ठीक कर सकते हैं? देखिए गौरव जी, जो स्नोरिंग का प्रॉब्लम है, पर्टिकुलरली जब सोते हैं ना, तो श्वास नली जो एयर पाइप है वो कंप्रेस हो जाता है, तो ब्लड आसानी से जा नहीं पाता है। जब ब्लड आसानी से नहीं जाता है तो ब्लड का एक प्रेशर बढ़ जाता है कि बॉडी डिमांड करती है कि बाहर से एयर अंदर आ जाए। रास्ता नहीं है तो खींच करके लेती है ना, तो कूलिंग प्रेशर से कूल करती है। तो उस प्रेशर के कारण से कई बार अंदर गया हुआ एयर अंदर तो गया है लेकिन वो निकल नहीं पा रहा है, तो उसके लिए प्रेशर डलता है। उसके प्रेशर के कारण से निकलने वाला आवाज़ है ये स्नोरिंग का प्रेशर। तो स्वाभाविक रूप में कि ये थ्रोट रीजन में पर्टिकुलरली कुछ ऐसी चीज़ें ज़्यादा हो गया या पोजीशन सोने का पोस्चर या पोजीशन गलत हो रखा है, तो इसको करेक्ट करना होगा। सबसे कॉमन होता है कि लोगों का, जिनको भी स्नोरिंग का समस्या है, ज़्यादातर ये देखा गया कि थ्रोट रीजन पर जिनका फैट ज़्यादा है या जिनका ओवरऑल मोटापा ज़्यादा है, उनको स्नोरिंग का प्रॉब्लम बहुत नहीं, कॉमन। मैंने एक चीज देखी है कि हर एपिसोड में आप मुझे मेरी तरफ इशारा करते रहते हैं ऐसे। नहीं, आप तो आप इस प्रोग्राम के आप होस्ट हो, तो आपके की और इशारा तो करना ही पड़ेगा, लेकिन आप और अच्छे से वजन कम करके स्लिम ट्रिम होंगे तो और अच्छा लगेगा आपको भी। तो मैं ये कह रहा था कि वजन कम करना बहुत जरूरी है। जिससे ओवरऑल वजन कम होता है तो थ्रोट रीजन पर भी कम होगा। थ्रोट रीजन पर वजन कम रहेगा तो रास्ता ब्लॉक होने का संभावना कम होगा। दूसरा, ये रास्ता जो है ना, ये पैसेज, इसका थोड़ा सा डायमीटर बढ़ाने का काम भी साथ में किया जाता है। तो दोनों साथ साथ लेके जाना होता है। और इसमें एक तो वजन कम करने के लिए डाइट में थोड़ा सा सुधार कर लें, रात को हल्का खाना खाएं, सुबह जल्दी उठें, एक्सरसाइज कर लें और सुबह का भोजन ब्रेकफास्ट पर्टिकुलरली घर का ही करें, बाहर का ना करें। क्योंकि बाहर के भोजन में क्या होता है कि तू खा मैं पैसा कमाऊं, इस नियत से बने हुए चीज़ें होते हैं। केमिकल भी डाला होता है, प्रिजर्वेटिव भी डाला होता है, टेस्ट बूस्टिंग के लिए केमिकल भी डाले होते हैं। ये सारे के सारे डाइजेस्टिव सिस्टम पर्टिकुलरली लीवर से लेकर के छोटी आंत, बड़ी आंत, पैंक्रियाज को पूरी तरह से बैंड बजा देते हैं। तो ये अगर ख़राब हो गए तो आप चाहे कुछ भी खा लें, वो फिर पचेगा नहीं और अंदर सड़ेगा। कई सारे सड़न के कारण से गैस्ट्रिक रिएक्शन होने लगेगा, न पचने के कारण से एसिड ज़्यादा बनने लगेगा, धीरे धीरे ऑर्गन खराब होंगे, तो ओवरऑल फिर मेटाबॉलिक सिस्टम पूरी तरह से तहस नहस होगा, वजन बढ़ी जाएगा। तो इसलिए इन चीज़ों को ध्यान रखना है कि सुबह का ब्रेकफास्ट घर का प्रॉपर करने के बाद लंच से पहले कम से कम 1 प्लेट सैलेड लेने का आदत बनाएं तो कैलोरी कंट्रोल हो जाता है। डिनर को लाइट करना ही है, लाइट करेंगे तो फिर मोटापा बढ़ने का संभावना कम होता है। उसके अलावा एक छोटा सा एक्सरसाइज हम यहाँ कर लेते हैं, सूर्य नमस्कार। ऐसे तो थोड़ा जॉगिंग सीरीज भी कर लेते हैं। जॉगिंग और योग में स्थूल व्यायाम कहते हैं, एक छोटा सा सीरीज कर लेते हैं। जिनको भी स्नोरिंग का प्रॉब्लम है, थोड़ा वजन कम करनी है, तो क्विक फिक्स टाइप के छोटे से सीरीज से ही ऐसा रिजल्ट आ जाए, ऐसा पहले कर लेते हैं। आइए, बहुत सहज कम टाइम में भी परिणाम आ सकता है। जैसे आराम आराम से ऐसे ऑन द स्पॉट जॉगिंग करेंगे। अगर आप बाहर पार्क में जा करके खुली जगह पर दौड़ लगाते हैं तो अच्छी बात है,
लेकिन अगर आपके पास ऐसा समय नहीं है और बाहर जाने के लिए नज़दीक में पार्क भी नहीं है, घर के अंदर ही करना हो, तो भी इतनी छोटी सी मैट के अंदर अंदर ही आप इतने अच्छे से कार्डियो इफेक्ट ले आते हैं कि आपको और कुछ ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। धीरे धीरे मूवमेंट करिए। अगर आप नियमित रूप से अभ्यास करते हैं, कम से कम 5 दिन हफ्ते में रेगुलर करते हैं, तो आप पूरी सर्टेनिटी के साथ शरीर को स्लिम ट्रिम कर सकते हैं। अच्छी तरह से मूवमेंट करेंगे, पैरों को फिर साइड मूवमेंट करेंगे, एक एक मूवमेंट को 100 बार तक ले जाइए। ये तो साइड में मेरे जाता ही नहीं है, ऐसा लग रहा है कि मैं कोई खराब डांसर होता है पीछे जो डांस करने के लिए। कोई बात नहीं, धीरे धीरे करते करते अपने आप होने लग जाता है, बॉडी बिल्कुल अपने रिदम पकड़ लेती है, फिर आगे की ओर ले जाएंगे। बस करते रहने की जरूरत है गौरव जी। और फिर हर एक मूवमेंट जो मैं स्टेप्स बता रहा हूं, इसको 100 बार तक करने का टारगेट रखेंगे, फिर देखेंगे ये तो चमत्कार ही कर देगा। स्टैमिना पूरी तरह से बढ़ जाएगा, शरीर पर सर्कुलेशन के साथ साथ डिटॉक्सिफिकेशन, नरिशमेंट का प्रोसेस इफेक्टिव हो जाएगा। फिर चेंज, ऐसे से छोटा सा सीरीज है, लेकिन छोटा सा तरह से रिजल्ट देगा। इसने तो मुझे थका दिया अभी। फिर ट्विस्ट, ये देखिए। अच्छा, दोनों पैरों को एक साथ, राइट साइड लेफ्ट साइड, ऐसे। ये तो मुश्किल है, ये तो शुरू में नहीं होगा। और फिर ऐसे हाथ को ऊपर ले जाएंगे, आगे ले जाएंगे, एक्सेल, ऐसे 10-20 बार से शुरू करके 50-100 बार तक जाएंगे। फिर वापस आकर हाथ को गोल घुमाएंगे, अच्छे से ट्विस्टिंग करेंगे। देखिए कितना सिंपल अभ्यास है। योग में इसको हम स्थूल व्यायाम कहते हैं। पूरे शरीर पर इसका अच्छा प्रभाव होता है। स्थूल मतलब जो थुलथुल हो गया उसको ठीक करने वाला। आप मान सकते हो। योग में सूक्ष्म और स्थूल दो प्रकार के, अच्छा, मतलब मैक्रो और माइक्रो, है ना। ओके। तो ये ओवरऑल क्रॉस बॉडी के लिए इनहेलिंग, टेक हैंड्स अप, एक्सहेलिंग डाउन, और माइक्रो सूक्ष्म इंटरनल मांसपेशियों और नर्वस सिस्टम के लिए एक्सरसाइज है। और ऐसे सिट डाउन एंड अप, ऐसे पूरा नीचे तक भी बैठ सकते हैं, लेकिन कई लोगों का घुटनों का समस्या भी रहता है, तो ऊपर ऊपर भी करेंगे तो भी अच्छा परिणाम आता है। योग में हम इसको इतनी तक जाकर होल्ड करते हैं तो उत्कट आसन कहते हैं। पूरी अवेयरनेस, हाँ, चेयर पोज। फिर तो शरीर का कोई सिस्टम कमजोर हालत में रह ही नहीं सकता। और वापस इसमें और भी एक्सरसाइज के कई सारे सीरीज, इतने एक एक्सरसाइज एक आज के लिए इसमें यही रखते हैं। हमने पहले वाले सीरीज में सूर्य नमस्कार भी करे थे, तो ये अभ्यास कर लेंगे। इससे क्या होगा, पूरे शरीर में रक्त संचार बढ़ेगा, मेटाबॉलिक रेट बढ़ेगा, वजन कम करने में सहायता मिलेगा। वजन कम करना बहुत जरूरी है। मैंने अच्छा, वो भी बता देते ना कि हमारा एक एपिसोड है कि तोंद कैसे कम करें, वो भी देख सकते हैं। हाँ, एपिसोड मेरे ख्याल से 2 या 3 है। हाँ, सेकंड एपिसोड है शायद। हाँ, तो वो भी देखेंगे तो उससे भी सहायता मिलेगी आपको। हाँ। तो अब उसके बाद नेक्स्ट अभ्यास क्या करेंगे कि थ्रोट रीजन पर एक्टिवेशन इफेक्ट ले आने वाला एक सहज अभ्यास करेंगे, और इस एरिया से फैट को हटाना है। खड़े खड़े ही कर सकते हैं। अभी ये रेस्ट भी हो जाता है, थकान भी मिट जाती है, क्योंकि कार्डियो इफेक्ट करते समय, कार्डियो एक्सरसाइज करते समय आपको हो सकता है थकान हो। अभी तो हमने बस 5-10 बार, 15 बार के आसपास ही करे होंगे ज़्यादातर स्टेप्स। आपको धीरे धीरे बढ़ा करके 100 बार तक ले जाना है। उसमें तो थकान आना स्वाभाविक भी है, तो आपको ब्रेक लेनी है। ब्रेक में आप दूसरा एक्सरसाइज करेंगे, थ्रोट एक्सरसाइज करेंगे। दोनों हाथ को कमर पर रखें, आराम से नेक स्ट्रॉन्ग रखते हुए राइट साइड टर्न करें, लेफ्ट साइड टर्न करें। ऐसे आराम आराम से मूवमेंट, गोइंग फ्रॉम राइट टू लेफ्ट, लेफ्ट टू राइट।
अच्छी अवेयरनेस के साथ पूरी ताकत के साथ नेक मूवमेंट, राइट टू लेफ्ट टू राइट। एक एक नस नाड़ियों को मजबूती बनाएंगे। जहाँ क्रियाशीलता होता है उस एरिया में डिपोजिशन नहीं हो सकता, और नेक और थ्रोट रीजन में डिपोजिशन नहीं हुआ तो स्नोरिंग या इवन स्लीप एपनिया जैसे कंडीशन प्रिवेंट हो जाते हैं। स्लीप एपनिया का भी एक पूरा का पूरा एपिसोड बना हुआ है हमारा, आप देख सकते हैं। धीरे से सिर को राइट और लेफ्ट साइड ले जाएंगे, आराम आराम से, एक्टिवेटिंग योर नेक एंड योर थ्रोट रीजन, इंप्रूविंग सर्कुलेशन, हेल्पिंग डिटॉक्सिफिकेशन। और इस तरह के अभ्यास से नेक और थ्रोट रीजन के नस नाड़ी पूरी तरह से मजबूत हो जाते हैं, और एयर पाइप को पकड़ करके बैठा हुआ गंदगी, फैट, वेस्टेज, टॉक्सिन्स दूर होगा, डबल चिन प्रिवेंट होगा। और वापस इनहेलिंग हेड अप एंड एक्सहेलिंग डाउन, इनहेलिंग हेड अप एंड एक्सहेलिंग डाउन। सिंपल मूवमेंट है ये, लेकिन ये चमत्कार भरा हुआ है। और धीरे धीरे सिर को राइट से लेफ्ट, लेफ्ट से राइट ले जाए पूरी अवेयरनेस के साथ। enjoying effects, witnessing effects, experiencing effects, पूरी तरह से प्रभाव को महसूस करें। और वापस फिंगर्स को इंटरलॉक करें, हाथ को सिर के पीछे रखकर अच्छी तरह से रेजिस्टेंस, फिर आगे से रेजिस्टेंस डालेंगे, राइट साइड से रेजिस्टेंस और लेफ्ट साइड से रेजिस्टेंस। देखिए इस अभ्यास का एक साइड बेनिफिट क्या है, नेक पेन नहीं होगा, सर्वाइकल पेन नहीं होगा, स्पॉन्डिलाइटिस नहीं होगा, तो ये साइड बेनिफिट भी है। ये अभ्यास हो गया। और योग में एक अभ्यास किया जाता है जलनेति। कुंजल और जलनेति दो क्रियाएं हैं। कुंजल क्या होता है कि पतीला में गुनगुना पानी तैयार करके रखा जाता है, लगभग 2-3 लीटर पानी तैयार कर लें, उसमें थोड़ा सा नमक डाल लें, 1 चम्मच करीब। 3 लीटर पानी में 1 चम्मच या उससे थोड़ा कम नमक डाल लेते हैं, और ऐसे पोजीशन में बैठ करके उस पानी को पिया जाता है खाली पेट। इसको बोलते हैं कागासन। ऐसे पानी पिया और 3 लीटर पानी पी जाएंगे उसमें से एक ही बार में नहीं, शुरू में 3-4 गिलास पानी पिएंगे, और जब पानी बहुत ऊपर तक महसूस होने लगे तो खड़े होकर के ऐसे झुकते हैं आगे की ओर, ऐसे 3 उंगली मुंह के अंदर डाल करके जितना अंदर तक ले जा सके ले जा करके ऐसे चलाएंगे ना, वो पानी अपने आप ही बाहर निकलने लगता है। दूसरे हाथ से पेट में थोड़ा सा दबाव क्रिएट करेंगे, पानी निकल जाता है। वो पूरी तरह से ये एरिया वाइब्रेट होकर के एक्टिवेट हो जाता है, और एयर पाइप को पकड़ करके जकड़ करके बैठा हुआ जो भी गंदगी है ना, फैट है, टॉक्सिन्स है, मल है, वो पूरी तरह से अनसेटल हो जाता है। डिटॉक्स करने के लिए बॉडी को सपोर्ट मिल जाता है। और फिर 2-3 गिलास पानी और पी लें, और फिर इस अभ्यास को रिपीट करें एक टाइम में, और उसके बाद थोड़ी देर विश्राम करनी है। और एक दूसरा टेक्निक इसके साथ किया जाता है, इसी में एक लोटा मिलता है, योग में हम इसको जलनेति पोट बोलते हैं। उसमें एक साइड में नोजल निकला होता है, ऐसे मुंह को ओपन रख करके एक नाक से पानी डाला जाता है और माउथ ब्रीदिंग करते हैं। उससे ये भी गुनगुना नमक वाला वही पानी है, एक साइड से डालते हैं, दूसरे साइड से निकलता है। क्या कहीं और तो नहीं चला जाएगा पानी? वो कोई रास्ता नहीं है, ऐसा कहने की बात है। वो पानी के लिए अलग रास्ता होता नहीं है, एक साइड जाकर एक नाक से डालेंगे दूसरे नाक से निकल जाएगा पानी? हाँ बिल्कुल निकलेगा, और फिर दूसरे साइड से रिपीट करेंगे। इससे जो नमक वाला पानी है ना, वो एंटीसेप्टिक भी है। गर्म पानी ले रहे हैं तो गर्म से एक्सपांसन इफेक्ट आता है, जो नोजल पैसेज है पूरी तरह से खुल जाता है, ब्रीदिंग आसान होने लगता है। और लास्ट में नाक में एक ड्रॉप बादाम का तेल या गाय का घी हल्का सा गर्म करके पिघाल करके, गाय का घी या सरसों का तेल हल्का सा गर्म करके एक ड्रॉप नाक में डाल देते हैं। इतने अभ्यास करते हैं तो ये स्नोरिंग वाला प्रॉब्लम धीरे धीरे
ठीक हो जाता है, पूरी तरह से ठीक हो जाता है। तो जैसे आप कह रहे थे, आपके साथ में सोने वाले लोग तब जा करके फिर खुश हो सच जाएंगे। में खुश होंगे। ठीक है।